बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करेंगे और ये हर घर का एक मामला है, हर घर का एक मसला है और घर का कोई ना कोई फ़र्द इसमें ज़रूर मुतासर होता है, जिसकी वजह से पूरा ख़ानदान जो है, बल्कि पूरे घर वाले जो हैं वो शदीद तकलीफ़ का सामना करते हैं। तो ये एक ऐसी बीमारी है कि जो अक्सर जो है हम अपने माशरे में देखते हैं, जिसका नाम स्नोरिंग है, यानी कि नींद में खराटे लेना। ये एक ऐसी बीमारी है कि घर में कोई ना कोई फ़र्द इसमें ज़रूर मुतासर होता है और जिसकी वजह से दूसरे अफराद भी वो सख्त तकलीफ़ का सामना करते हैं। तो इसकी वजूहात क्या है और इससे हम किस तरह से निजात हासिल कर सकते हैं, आज इंशाल्लाह डिटेल से इसमें बात होगी कि ये क्यों और किन लोगों को ज़्यादा ये जो है बीमारी मुतासर करती है और किस तरह से इससे महफूज रहा जा सकता है। तो देखा गया है कि जो ज़्यादा वज़न वाले लोग हैं, जो मोटापे का शिकार हैं, ज़्यादा मोटे लोग हैं, वो इस बीमारी का ज़्यादा शिकार हैं। उसकी वजह यह है कि जिनकी स्पेशली गर्दन जो है वो ज़्यादा मोटी है, वो इस बीमारी में ज़्यादा मुतासर होते हैं, क्योंकि गर्दन के जो गर्द है वो एक फैट की लेयर बन जाती है, जो कि हमारे मसल का जो निज़ाम है गर्दन का, उसको काफ़ी वो मुतासर करती है, जिसकी वजह से क्योंकि ये एक लंबी थ्योरी है, अगर मैं पूरी डिटेल से बात करूंगा तो वीडियो ज़रा लंबी हो जाएगी। तो इसलिए यही है कि जो मोटे लोग हैं वो इसका ज़्यादा शिकार होते हैं। उसके बाद जो है दूसरे नंबर पे आते हैं कि जिनको कुछ ENT का मसला होता है, स्पेशली जो नाक की हड्डी बढ़ जाती है, जिनका DNS का प्रॉब्लम होता है, वो भी इसमें मुतासर होते हैं। तो अगर हम उसका इलाज करवाएं ENT स्पेशलिस्ट के थ्रू या मेडिसिन यूज़ करके, तो काफ़ी हद तक हम इस बीमारी पे काबू पा सकते हैं। इसी तरह से वो लोग जिनका वेट ज़्यादा है, वज़न ज़्यादा है, वो अद्वियात तो इस्तेमाल करनी पड़ेंगी, साथ साथ अपने वज़न को भी कम करें। जो BMI है, एक इंडेक्स है, बॉडी मास इंडेक्स, उसके मुताबिक अपना जो वेट है उसको मेंटेन करें और अगर वो इसको मेंटेन करते हैं तो वो काफ़ी हद तक इस बीमारी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसी तरह से जिनको नाक और गले की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, तो वो भी इस तकलीफ़ का सबब बनती है कि नाक की एलर्जी जो है, जिसमें छींकें आना और नाक से पानी बहना, इसी तरह से गले की खराश जो है, गले का ख़राब होना बार बार, वो भी इस तकलीफ़ का बायस बनते हैं। अगर हम इनका प्रॉपर इलाज करवाएं कि ट्रीटमेंट करवाएं तो काफ़ी हद तक जो है हम इससे अपने आप को महफूज रख सकते हैं। और इसकी कॉम्प्लिकेशन जो है वो भी बहुत ज़्यादा है कि इसकी जो मसाइल हैं, वो बीमारी तो है ही है, लेकिन जो जिस्म के साथ, बॉडी के साथ इसका जो मामलात हैं इंसान की आम ज़िंदगी में, स्नोरिंग का, खराटों का, वो एक बड़ा तकलीफ़ दह मरहला है। क्योंकि इंसान जो है वो सारी रात जब मरीज़ सो नहीं सकता, सही तरह से उसकी नींद पूरी नहीं होती, तो अगले दिन वो अपने आप को बहुत थका हुआ और दूसरे मसाइल में घिरा हुआ महसूस करता है। सारा दिन वो जो है नींद की हालत में ही रहता है, अपने काम काज में उसकी दिलचस्पी नहीं रहती, जो है उसकी एक्टिविटी जो होती हैं वो बहुत महदूद और सुस्त हो जाती हैं, जिसकी वजह से वो अपने आप को बहुत लेज़ी और जो है सुस्त महसूस करता है। और इसके अलावा दूसरे मसाइल भी जो है दोस्तों काफ़ी जो है ना होने का चांस बढ़ जाते हैं, जिसमें ब्लड प्रेशर का होना, शुगर का होना, ये भी इसकी वजह से जो है हो सकता है। क्योंकि इंसान की जब नींद पूरी नहीं होती तो उस वजह से जो है उसको काफ़ी मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए जो है जितनी जल्दी हो सके इसका इलाज करवाना चाहिए और अपने जो करीबी मालिज है वो उससे ज़रूर अपना कंसल्ट करना चाहिए, ताकि इससे जो है अपने आप को महफूज रखा जा सके। इसके अलावा मेडिसिन के अलावा भी कुछ ऐसी टिप्स हैं कि जिनको इख्तियार करके हम इस बीमारी से अपने आप को काफ़ी हद तक बेहतर महसूस कर सकते हैं। कि अपने सोने की जो स्टाइल है वो भी चेंज करना चाहिए, क्योंकि ये अगर देखा जाए तो खैर इतनी बड़ी बीमारी है नहीं है, लेकिन अगर इसकी कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं कि अगर इंसान उस कंडीशन में चला जाए तो फिर वो ज़रूर ख़तरनाक और तवज्जो तलब मामला बन जाता है। मिसाल के तौर पे एक आदमी को नॉर्मल खराटे आ रहे हैं, तो खैर ये भी कोई अच्छी बात तो है नहीं, लेकिन अगर उसको खराटों की कुछ कंडीशन ऐसी हो जाए कि जिसकी वजह से वो बुड़बुड़ा के उठ जाता है और बैठ जाता है या अपने आप को थोड़ा सा होश में लाता है,
तो कुछ बेहतर महसूस करता है। तो ये कंडीशन थोड़ी सी क्रिटिकल है, इसको हम जो है मेडिकल लैंग्वेज में थोड़ा सा बेहतर नहीं समझते कि इस पे जो है ना तवज्जो देने की ज़रूरत है। कि ये उस वक्त होता है कि जब एक मरीज़ की जो है नींद के दौरान बिल्कुल सांस बंद हो जाता है। जब सांस बंद हो जाता है तो वो फिर बिल्कुल जो है वो जैसे हम कहते हैं कि तड़प के जो है वो उठ के बैठ जाता है, यानी कि अपने आप को बड़बड़ाहट की हालत में लेके आता है, ताकि वो थोड़ा सा उसको रिलीफ मिलता है सांस लेने में, तो फिर वो अपनी नींद में चला जाता है। तो इस कंडीशन में जो है हमें इस चीज़ को इग्नोर नहीं करना चाहिए, हमें ज़रूर जो है इसका कोई ना कोई सद्देबाब करना चाहिए। इसके अलावा ये है कि अगर नींद की कंडीशन जो है अपनी उसको थोड़ा सा चेंज करके आदमी सोने की कोशिश करे, लेटने की कोशिश करे। कमर के बल जो है लेटने से ये प्रॉब्लम ज़्यादा बनती है, बिल्कुल सीधा लेटने से। और अगर आदमी करवट के बल लेटे तो वो उसको काफ़ी रिलीफ मिल जाता है, स्पेशली राइट साइड पे। दाईं साइड पे अगर आदमी लेटे तो उसको जो है कुछ बेहतरी महसूस होगी और उसके इस मामले पे काफ़ी काबू पाया जा सकता है। क्योंकि ये ऐसी बीमारी है कि जिसमें घर के बहुत सारे अफराद जो है वो बेचारे मुतासर होते हैं और उनको भी टेंशन का सबब बनता है, नींद पूरी नहीं होती। और जो खराटे का जो आदी है आदमी, जिसको ये मामला है, उसके साथ या उस रूम में कोई सोने को तैयार नहीं होता, और इसलिए जो है उसकी अपनी भी लाइफ जो है वो तो डिस्टर्ब हो ही रही है, तो उसकी जो साथ वाले हैं, घर वाले हैं, उनको भी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए इसको जितनी जल्दी हो सके इससे अपने आप को महफूज करना चाहिए। होम्योपैथिक में अल्हम्दुलिल्लाह इसका बहुत अच्छा इलाज है। मैं 2 मेडिसिन का जिक्र करता हूँ। अगर आप अपने करीबी डॉक्टर से मशवरा करके ये मेडिसिन ले लें तो आपको बहुत हद तक रिलीफ मिल जाएगा। अगर करीब में कोई डॉक्टर नहीं तो ये 2 मेडिसिन आप यूज़ करें, इनको नोट कर लें। ये इस बीमारी के लिए बहुत कारगर साबित होती हैं और इंसान जो है काफ़ी हद तक अपने आप को बेहतर महसूस करता है। नंबर 1 पे है ओपीएम। ये आपने 200 में लेनी है, 200 पोटेंसी में लेनी है। तो इसके आपने 5 या 6 कतरे जो है ड्रॉप्स जो है वो 2 घूंट पानी में डाल के आप इस्तेमाल करें रात के टाइम। दूसरी मेडिसिन है ब्राइटाकार्ब। ये आप भी 200 में ले लें। ये आपने इसके 10 कतरे जो है वो 2 घूंट पानी में मिक्स करके सुबह के टाइम पे इस्तेमाल करने। स्पेशली वो मरीज़ जो मोटे हैं, जिनका जिस्म फरबा है, उनके लिए ब्राइटाकार्ब मेडिसिन बहुत अच्छा किरदार अदा करती है, बहुत अच्छा रिलीफ देती है। तो इसलिए ये 2 मेडिसिन आपने ज़रूर यूज़ करनी है। तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आप बड़ी हद तक अपने आप को इस बीमारी से महफूज रख सकेंगे। आप अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू।